Stop doing this old traditional method. So guys, today in this video I'll be teaching you a new method which I have been discovered. So you will be learning how I have done this under 15 to 20 minutes. People are spending just to figure out how to fix the NAND issue hours and hours, but still they can't figure out. There is multiple various videos on the YouTube. You can go and check out those videos how people are getting struggles, but here we have done it just within 20 minutes. Guys, watch the video till end. You will know each and every single secrets. इसको 2 से 3 दिन रखना पड़ेगा और ये हार्ड डिस्क नहीं रिपेयर हुई तो उसके लिए आपको ये मदरबोर्ड नया डालना पड़ेगा। तो मैंने सोशल मीडिया के थ्रू रफ़ीक सर का एक वीडियो देखा, तो मैं वहाँ से उनका एड्रेस निकाल के उनसे कोऑर्डिनेट करके उनके पास पहुँच गया मैं। तो उनके पहुँचने के बाद उन्होंने खोल के मेरा सामने मेरा मैकबुक खोल के देखा। उसके बाद उन्होंने लॉजिक बोर्ड का काम चालू करने वाले हैं, मैं तो उनके हाथ में दे रहा हूँ और चालू करने के बाद आगे आप देख लो क्या कैसे कर रहे हैं सर। सो गाइज, ये हैं रोहित सर। इन्होंने फाइनली हमें कांटेक्ट करके हमारे स्टोर में अराइव हो चुके हैं एंड इन्होंने मुझे लॉजिक बोर्ड हैंड ओवर कर दिया है। ये है लॉजिक बोर्ड। सो इसके अंदर देखिए नैंड का इशू है। ये हमारे असेंबली एरिया से चेक करके आ चुका है एंड अब मैं इस लॉजिक बोर्ड को आपके सामने लाइव फिक्स करूंगा। ठीक है, सो चलिए हम स्टार्ट करते हैं बिना किसी रुकावट के। चलिए शुरू करते हैं। So guys, let me connect this logic board to the DCPS and let me see the behavior and how is it, and let me show you guys. So as you can see, this logic board, it's switching to 20 volts, but still there's a short to grounds. So that's not an issue. If you check the voltage, you can see what is the reactions. We are checking 2.5E. It's not percents, and here we can see 1.5 we are getting instead of 1.8 and 0.9. That is perfectly fine. So without wasting time, let's remove the power.
यस इट्स मूविंग ऑन। सो DCPS को आप देखते रहिए, ये स्लोली ये जंप करेगा एंड इसका करंट जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगा। देखिए इंक्रीज़ हो रहा है, ये है 78 एंड 68, 220 and it has been jumped to 200 milliamp. Yeah, so now the device is getting restored. So finally everything is done, just wait to get it done, nothing else. So finally it's done. Okay, so guys चलिए हम देखते हैं, रोहित सर से मिलते हैं। सर इस डिवाइस को रिपेयर करने में कितना समय लगा है? सो गाइस ये जो लॉजिक बोर्ड है ये फाइनली रिपेयर हो चुका है, मैं रोहित सर को दे रहा हूँ, ये देखिए। ये देखो, ये सर ने मुझे टाइमिंग दिखाता है मैं आपको। ये टाइमिंग है 11 मिनट 33 सेकंड और इनके पास इतना हार्ड डिस्क पड़ा हुआ है और डैश पे था और इससे डबल हार्ड डिस्क पड़ा हुआ है। अब देख लो, मुझे सब लोग ने बोला क्या तुम इधर रख के जाओ, 2 दिन के बाद आओ, 3 दिन के बाद आओ, हुआ तो ठीक है, नहीं हुआ तो नया मदरबोर्ड डालना पड़ेगा। पर सर के पास आने के बाद तो अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा। सर के लिए, उसके लिए बोलता हूँ थैंक यू। और ऐसा ही काम लेके आओ सर के पास, थोड़ा एडजस्टमेंट फटाफट हो जाएगा, 1 आध दिन में करके दे देंगे सर। अर्जेंट रहेगा तो अर्जेंट में भी आपको करके दे सकता है सर। नहीं किसी का जो एकदम अर्जेंट रहेगा काम तो ऑन दिस स्पॉट भी आपको बना के दे देंगे। 0% माइक्रोस्कोप्स मैंने यूज़ किया है। सो अगर आप कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप माइक्रोस्कोप यूज़ कर सकते हैं। एंड गाइस काफ़ी सारे लोगों का कॉल्स आता है कि सर हमें सिर्फ और सिर्फ नैंड की रिपेयरिंग सिखा दीजिए। सो गाइस वी आर रियली सॉरी, हम लोग नैंड की सिर्फ और सिर्फ रिपेयरिंग नहीं सिखाते हैं। रीज़न ऐसा है कि काफ़ी सारी चीज़ें होती है, आप थोड़ा सा सीख लोगे, आगे का काम नहीं होगा तो उससे क्या होता है, एक क्रिटिसिज्म बढ़ता है। सो वी डोंट वांट दैट एंड हम आपको यही रिकमेंड करेंगे, इंस्टेड ऑफ लर्निंग थोड़ा सा आप पूरा सीखिए, क्योंकि जब आप पूरा सीखेंगे तभी उसको इफ़ेक्टिवली कर पाओगे, अदरवाइज़ आप नहीं कर पाओगे। मैंने टाइमर लगा के रखा था, मुझे पता भी नहीं था टू बी ऑनेस्ट, एंड मैंने इसके पहले कभी देखा भी नहीं कि कितना समय लगता है। ये मुझे पता है कि विदाउट माइक्रोस्कोप्स जब मैं काम कर रहा हूँ तो डेफिनेटली इट्स अ सुपर स्पीडी वर्क, आई नो इट। सो गाइज थैंक यू सो मच watching the videos and do let me know inside the comment sections how was it. So guys, if you've got any query related to this video, do let us know inside the comment sections. I know definitely this was a special video, so guys I'll be replying you for each and every single things. You can ask me anything inside the comment sections. And guys हम लोग मैकबुक रिपेयर से रिलेटेड कोर्सेज प्रोवाइड करते हैं, नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में सभी डिटेल्स अवेलेबल हैं, आप वहाँ जा करके चेक कर सकते हैं, आपको सभी डिटेल्स मिल जाएंगे। बट स्टिल इफ़ यू हैव गॉट एनी क्वेरी आप हमें कॉल करके पूछ सकते हैं, सोशल मीडिया के थ्रू आप हमें कनेक्ट कर सकते हैं। गाइज डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब द वीडियोज़ एंड स्टे कनेक्टेड फॉर मोर एक्साइटिंग वीडियोज़। थैंक यू सो मच once again.